Hello all my dear students, good morning to all of you. Welcome in today's class on the behalf of Subrat Singh Children Academy, Jaunpur. And I am Ajay Prakash Tiwari, welcoming you to all once again to your official YouTube channel, that is Biology at Your Fingers. And as you know, at present your chapter number 6, that is Molecular Basis of Inheritance, is running. And in this chapter we have discussed about the structure of the DNA. And after discussing the structure of the DNA, the next topic that is given in your NCERT is the search for genetic material. As you know, in the structure of DNA, we have just taken general introduction of the genetic material, that what is genetic material, what are the certain features of the genetic materials. Okay, so all these points will be discussed, and how DNA is proven to be a genetic material. How RNA and protein is not considered as a genetic material, how this was experimentally proved that DNA is a particular genetic material, we will discuss that. So in the order to prove the DNA as a genetic material, there was 3 experiments. The experiment number 1 was Griffith experiment, or Griffith ne jo apna experiment kiya, he done his experiment with the bacteria that was Streptococcus pneumoniae, and Streptococcus pneumoniae that caught pneumonia. Okay, so he done his experiment with Streptococcus pneumoniae that was causing the pneumonia, and he find 2 strains of that bacteria. That was the strain number 1, S strain, that was disease causing, and second was R strain, that was not causing the disease. And he introduced both the strains of the bacterium into the mice and observe the various observation, and on the basis of that he conclude that there is something that transform from the S strain to the R strain of the bacterium. We will discuss later on. So the search of genetic material is started with the Griffith experiment. Second, that is Avery and McCarty as well as MacLeod experiment. यहाँ पे बेटा 3 साइंटिस्ट थे, मेजरली हम उसको आवेरी एक्सपेरिमेंट कहते हैं. तो इन्होंने क्या बताया कि जो ग्रिफिथ ने बताया था, देयर वॉज समथिंग ट्रांसफर फ्रॉम वन ऑर्गेनिज्म टू द अनदर. तो वो क्या था, दैट वॉज डी एन ए. इट वॉज प्रूव बाय आवेरी. एंड द नेक्स्ट एंड लास्ट एक्सपेरिमेंट, दैट वन वॉज ऑफ हर्शे चेज एक्सपेरिमेंट, जिन्होंने बैक्टीरियोफेज पे अपना एक्सपेरिमेंट किया. सो ऑल दीज एक्सपेरिमेंट्स विल बी डिस्कस ऑन द वर्च्यू ऑफ द सर्च ऑफ द जेनेटिक मटेरियल. सो आई एम स्टार्टिंग विद द ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट. सो लेट्स स्टार्ट द ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट. इन 1928 फैड्रिक ग्रिफिथ in the series of his experiment on Streptococcus pneumoniae, In 1928, Frederick Griffith, in a series of his experiment on Streptococcus pneumoniae, caused pneumonia. Streptococcus pneumoniae bacterium witnessed miraculous transformation in the bacterium. Okay, what was the his experiment? So experiment mein inhone kya kiya, experiment procedure, what was the experimental procedure? First of all, he cultured the bacterium. He cultured the bacterium. He cultured the bacterium that was Streptococcus pneumoniae. He
culture the bacterium that was Streptococcus pneumoniae and find two strain of the bacterium and finds two strains of the bacterium. Two strains of the bacterium. What were those two strains? The strain number one, S strain, that produces smooth colonies, that produces smooth colonies due to mucus, or we can write polysaccharide. Okay, so there was two kinds of strain. When he cultured the bacterium, those were Streptococcus pneumoniae that was causing the pneumonia, and he concluded that there are two kind of bacterium. Those are the first, those have S strain, we called it as a smooth strain because they were producing a particular kind of smooth colonies due to mucus, or we can write polysaccharide. Second, R strain that produce rough colonies due to lack of mucus, or we can write polysaccharide. Okay, so this was the step number one. I hope that you will easily understood. कुछ भी नहीं है बेटा कि experiment procedure में इन्होंने क्या किया, जो bacterium था कौन Streptococcus pneumoniae that was causing the pneumonia, उनको इन्होंने क्या किया, उन bacterium को culture कर लिया. Culture करने के बाद इन्होंने देखा उनकी जो growth हुई, तो एक particular bacterium था जो smooth colonies बना रहा था due to mucus or polysaccharide, और दूसरा ऐसा bacterium था जो R strain का था, rough colonies बना रहा था. So उसी behalf में इन्होंने कहा there are two strains, those are S strain and R strain, and most importantly S strain is also known as disease causing strain, and R strain is known as, or we can say that these do not cause the disease. So this one, S strain is disease causing and R strain do not cause the disease. So this was the step number one. What is the step number two? Step number two mein inhone kya kiya, here S strain injected into mice, hence here यहाँ पे क्या हो गया, mice की क्या हो गई बेटा, death हो गई, और we can write mice dies. क्यों? due to pneumonia. So in the step number 2, S strain was introduced into the mice become die. Why? due to pneumonia disease. Itna to aap samajhdar hain hi beta ki disease samajh lenge aage. Second, again he introduced R strain. Now R strain is injected into mice, and mice क्या हुआ, ये survive कर गया. ठीक है, mice was alive due to lack of disease. So this was the step number 2. In the third step, now due to heat killing, यानी इन्होंने क्या किया, S strain का जो bacterium था उसको boil कर लिया. Boil करने के बाद उसको हमने क्या कहा, heat killed S strain. So in the next step, again third step, heat killed S strain of the bacterium is injected into
माइस. क्या हुआ? वो माइस क्या कर गया? सर्वाइव कर गया ड्यू टू, अगेन ड्यू टू लैक ऑफ डिजीज. ओके बेटा, अगेन इन्होंने क्या किया? हीट किल्ड एस स्ट्रेन, हीट किल्ड एस स्ट्रेन प्लस आर स्ट्रेन. ये क्या था बेटा? लाइव था. इंजेक्टेड इनटू माइस फिर से क्या हुआ? इट बिकम डाइड. कौन हुआ? माइस. बेटा अब ये चार चीजें आप ऑब्जर्व करिए, कुछ भी नहीं है. इन द स्टेप नंबर वन बैक्टीरिया वॉज कल्चर ऑन द कल्चर मीडियम. ड्यू टू दैट देर वॉज टू काइंड ऑफ द बैक्टीरियम, दोज वर स्मूथ कॉलोनीज एज वेल एज रफ कॉलोनीज. स्मूथ कॉलोनीज कंसिडर एज एस स्ट्रेन एंड रफ कॉलोनीज कंसिडर एज आर स्ट्रेन. स्मूथ कॉलोनीज बैक्टीरियम वर डिजीज कॉजिंग बैक्टीरियम एंड रफ कॉलोनीज बैक्टीरियम वॉज नॉट डिजीज कॉजिंग बैक्टीरियम. लेट्स कंसिडर एस स्ट्रेन इंजेक्टेड इन टू द माइस. माइस डाइज ड्यू टू द निमोनिया डिजीज. इट मीन्स दैट एस स्ट्रेन इज कॉजिंग द डिजीज. Let's consider the second one. R strain, again it injected into the mice and mice survived. Why? Because there was lack of disease. इसका मतलब क्या हुआ? कि जो S bacterium है वो disease करा रहा है, R bacterium नहीं करा रहा है. अब आगे देखिए, again heat killed S strain. This was a normal strain and he just boiled this strain. इसको उन्होंने क्या किया? पानी में उबाला कसके. और आपको पता है ना कि मोस्ट ऑफ द बैक्टीरिया वो क्या हो जाते हैं? 60 डिग्री टेम्परेचर जैसे जैसे हम पहुंचते हैं ना उनकी डेथ हो जाती है. 90 डिग्री तक तो खत्म ही हो जाते हैं. ठीक है, सो मोस्ट ऑफ द बैक्टीरियम गॉट डाइड. सो हियर हीट किल्ड बैक्टीरिया दैट वन ऑफ एस स्ट्रेन वॉज इंडक्टेड इन टू द माइस बट द माइस वर सर्वाइव. क्यों? क्योंकि उसको डिजीज ही नहीं हुई. इसका मतलब जब इन्होंने क्या किया कि एस स्ट्रेन को हीट किल्ड कर दिया, बैक्टीरिया मर गया और वो डिजीज नहीं करा पाया. व्हाट वाज द स्टेप नंबर फोर्थ? अगेन इन द नेक्स्ट स्टेप दैट आई हैव रिटन हियर हीट किल्ड एस स्ट्रेन. दस रिकॉल हीट किल्ड एस स्ट्रेन प्लस आर स्ट्रेन दैट वॉज लाइव. ओके, यानी हीट किल्ड था यानी एस स्ट्रेन को मारा जा चुका है बॉयल करके हीट करके. R strain is normal here. It is injected into the mice, but mice become died. तो conclusion क्या निकला? Conclusion यहाँ से देखिए क्या निकल के आ रहा है. अकेला जो था S strain वो inject किया गया heat kill तो disease नहीं हुई. But when it just mixed with the R strain that was live, the disease appear in the mice. It means that there is something. यानी इस आर स्ट्रेन और एस स्ट्रेन के बीच में किसी भी एक ऐसे चीज़ का आदान प्रदान हुआ है या ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है. एंड विच वॉज ट्रांसफर दैट इज नोन एज वॉट? ट्रांसफॉर्मेटिंग एजेंट. उसी को हमने क्या कहा था? ट्रांसफॉर्मेटिंग एजेंट. और वी कैन से दैट वॉज ट्रांसफॉर्मेटिंग मैकेनिज्म. सो लेटर ऑन दैट इज कंसिडर्ड एज अ DNA. So now we will conclude all these points in a conclusion point of view. तो देखते हैं इसका conclusion, इन सारी चीज़ों का conclusion क्या निकल के आया. इसको मैं erase करता हूँ फिर आपको यहाँ से दिखाता हूँ. Yes, all my dear students, you can see here live visuals. There are four possibilities. The possibility number one, there was, as you know, two strains of the bacteria. Those were rough or R strain and second S or smooth strain. First condition, rough strain bacteria. This is also known as non-virulent. Why? Because this do not have the capacity to cause the disease. अगर इस non-virulent R strain या rough strain को mice में inject किया गया तो mouse के ऊपर या mice के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा and mice was live. Second condition, smooth strain. As you know, this was due to mucus or polysaccharide और smooth colonies बना रहा था. This was virulent. यानी इसी को हम एस स्ट्रेन कहते हैं एंड दिस हैज़ द कैपेसिटी टू कॉज द डिजीज दैट इज़ व्हाट? निमोनिया. तो इसने क्या किया? इसको अगर हमने माइस में इंजेक्ट किया तो माउस की डेथ हो गई या माइस डेड हो गया. क्यों? क्योंकि इसमें निमोनिया डिजीज़ अपीयर हो गई. इसका मतलब डिजीज कॉजिंग कौन सा हुआ? एस स्ट्रेन. इसलिए हम इसको क्या कहते हैं? वायरुलेंट.
थर्ड कंडीशन फिर क्या कर दिया गया, जो स्मूथ स्टेन था यानी एस स्टेन था उसको हीट किल्ड कर दिया गया, माउस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, और फिर रफ स्टेन के साथ हीट किल्ड स्मूथ स्टेन को भेजा गया, तो यहाँ फिर से माउस की क्या हो गई, डेथ हो गई। ओके देन स्टूडेंट, सो लेट्स सी द कंक्लूजन, व्हाट वाज द कंक्लूजन इन द फोर्थ स्टेप, लेट्स क्विकली रिकॉल, व्हेन हीट किल्ड एस स्टेन अलोंग विद द आर स्टेन दैट वाज लाइव वाज इंट्रोड्यूस्ड इन द माइस, mice was again died. It means that when we were injecting the R stain alone, the mice was survived. Yani R stain jab akele bheja gaya, to mice survive kar gaya. Lekin jab R stain ke saath heat killed S stain bhej diya gaya, तो माइस की डेथ हो गई। जबकि आपने देखा था जब हमने हीट किल एस स्टेन को अकेले भेजा था देन माइस की डेथ नहीं हुई थी, जब आर स्टेन को अकेले भेजा गया माइस की डेथ नहीं हुई थी। इट मीन्स दैट हीट किल एस स्टेन वॉज नॉट एबल टू किल द माइस एज वेल एज आर स्टेन वॉज ऑल्सो नॉट एबल टू किल द माइस, बट वैन हीट किल्ड एस स्टेन अलॉन्ग विथ आर स्टेन दैट वॉज लाइव वॉज इंट्रोड्यूस इन टू द माइस, माइस बिकम डाइड, माइस की डेथ हुई, बिकॉज हियर समथिंग इज ट्रांसफॉर्म फ्रॉम द एस स्टेन ऑफ द बैक्टीरिया टू द आर स्टेन ऑफ द बैक्टीरियम। वाई? बिकॉज एस स्टेन वैन इट वॉज नॉर्मल इट वॉज एबल टू किल द माइस, बट वैन इट वॉज हीट किल्ड इट वॉज नॉट एबल टू किल द माइस, एंड वैन आर स्टेन वॉज इंट्रोड्यूस इट वॉज ऑल्सो नॉट एबल टू किल द माइस। यानी यहाँ पे कंक्लूजन ये निकल के आया कि जेनेटिक मटेरियल जो था हीट किल्ड एस स्टेन का वो बचा हुआ था, उसकी डेथ नहीं हुई थी। इट मीन्स दैट इन द केस ऑफ हीट किल्ड एस स्टेन द जेनेटिक मटेरियल इज ट्रांसफर्ड टू द आर स्टेन एंड अल्टीमेटली इन टू द माइस, दैट्स वाई अगेन माइस बिकम डाइड। सो हियर दैट वॉज ट्रांसफर्ड फ्रॉम एस स्टेन टू द आर स्टेन, इट मीन्स दैट हियर अगेन आर स्टेन इज कन्वर्टेड इन टू एस स्टेन। सिंपल सी बात है कि एस स्टेन से जेनेटिक मटेरियल आर स्टेन में ट्रांसफर हो गया, और आर स्टेन क्या कर रहा है, आर स्टेन पॉलीसेक्राइड चेन को बना ले रहा है, पॉलीसेक्राइड कोट को बना ले रहा है, और इसी वजह से उसका ट्रांसफॉर्मेशन हो जा रहा है। इट मीन्स दैट इन द ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट ऑन द कंक्लूजन साइड वी कैन से दैट हियर आर स्टेन इज गॉट कन्वर्टेड इनटू एस स्टेन ड्यू टू ट्रांसफॉर्मेशन, ड्यू टू ट्रांसफॉर्मेशन। व्हाट इज ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन मीन्स दैट किसी चीज नई चीज का बनना। तो नई चीज क्यों बनी, क्योंकि आर स्टेन जिसके पास कैपेसिटी ही नहीं थी कि वो माइस को मार सके, अब आज उसके साथ चूंकि एस स्टेन के साथ उसने हमको भेजा था और आज हमारे पास एक कैपेसिटी आ गई कि हम जाके माइस को मार दें। एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, दो दोस्त थे, एक नहायत ही ईमानदार था और एक बहुत ही चोर डाकू उचक्का टाइप का था। दोनों को एक साल के लिए एक साथ रख दिया गया, तो धीरे धीरे क्या हुआ कि जो विशुद्ध रूप से एकदम गांधी जी टाइप का था, ये सिचुएशन आ गई कि वो भी ठीक उसी फ्रेंड की तरह हो गया जिस तरह से उसका पहला वाला था। यानी जो पहला खूंखार डाकू था, चोर था, मर्डरर था, उसी तरह से दूसरा वाला जो कि ईमानदार था वो भी कन्वर्ट हो गया। तो सेम इसी के साथ यहाँ भी है, यानी आर स्टेन पहले तो बहुत ही ईमानदार था, लेकिन जब इसको एस स्टेन के साथ हमने भेज दिया तो ये भी ईमानदारी भूल गया और चूहे को मारने लगा। क्यों? क्योंकि पॉलीसेक्राइड कोट वहाँ पे इसने बना ली। तो इसी को हम कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन, जहाँ पे जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफर हो गया कहाँ, एस स्टेन से आर स्टेन में। बट ग्रिफिथ वॉज नॉट एबल टू एक्सप्लेन दैट दिस जेनेटिक मटेरियल इज डीएनए और आरएनए, सो वी विल डिस्कस दैट जेनेटिक मटेरियल इज डीएनए और आरएनए इन फर्दर एक्सपेरिमेंट। बट कंक्लूजन इज हियर इट रिटेन आर स्टेन बैक्टीरिया हैड समहाउ बीन ट्रांसफॉर्म बाय द हीट किल्ड एस स्टेन बैक्टीरिया। अभी अभी जो मैंने बताया कि आर स्टेन बैक्टीरिया कहाँ से ट्रांसफॉर्म हुए, एस स्टेन बैक्टीरियम से हुए, एंड सम ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल ट्रांसफर्ड फ्रॉम द हीट किल्ड एस स्टेन एंड हैड इनेबल द आर स्टेन टू सिंथेसाइज अ स्मूथ पॉलीसेक्राइड कोट एंड बिकम वायरुलेंट। वायरुलेंट का मतलब जो डिजीज करा सके, ठीक है। नॉर्मली हम वायरुलेंट किसको कहते हैं, एस स्टेन। एस स्टेन बेटा क्या होती है, दिस इज वॉट
डिजीज कॉजिंग, एस स्टेन इज डिजीज कॉजिंग, दैट्स वाई दिस इज ऑल्सो नोन एज वायरुलेंट. सो अर्लियर आर स्टेन वॉज नॉट वायरुलेंट, बट लेटर ऑन इट बिकम वायरुलेंट ड्यू टू ट्रांसफॉर्मेशन. तो बेटा ये टोटल था ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट. ओके, सो नेक्स्ट वी विल डिस्कस दैट प्रॉब्लम्स ऑफ ग्रिफिथ्स एक्सपेरिमेंट. इनका एक्सपेरिमेंट किन किन साइंटिस्ट ने और क्यों एक्सेप्ट नहीं किया और क्या प्रॉब्लम थी इनके एक्सपेरिमेंट में, तो देख लेते हैं. पहला बेटा बायोकेमिकल नेचर ऑफ जेनेटिक मटेरियल वॉज नॉट एक्सप्लेन्ड. यानी बायोकेमिकल जो नेचर था किसका, जेनेटिक मटेरियल का, वो हमें पता नहीं चल पाया. रोल ऑफ माइस इन ट्रांसफॉर्मेशन ग्रिफिथ वॉज नॉट एबल टू एक्सप्लेन दैट वॉट वॉज द रोल ऑफ द माइस इन ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ आर स्ट्रेन. यानी जो आर स्ट्रेन का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ एस स्ट्रेन से, उसमें माइस का क्या रोल था, ये भी ग्रिफिथ नहीं बता पाए. तीसरा, कॉम्पोनेंट ऑफ एस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया दैट कॉज वायरुलेंस. यानी तीन चीजें ध्यान दीजिए बेटा, बायोकेमिकल नेचर जेनेटिक मटेरियल का क्या था, माइस का क्या रोल था उस ट्रांसफॉर्मेशन में, और जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा था बेटा किसका, एस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया से आर स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया में, एक्चुअली उसमें क्या कंपोनेंट था एस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया, वो डीएनए था, आरएनए था या प्रोटीन था, ये नहीं बता पाए. सो नाउ द जेनेटिक मटेरियल दैट वॉज ट्रांसफर हियर इन द ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट इज डीएनए और आरएनए और प्रोटीन इज एक्सप्लेन बाई अवेरी एक्सपेरिमेंट. तो हम यहाँ से देखेंगे अवेरी एक्सपेरिमेंट क्या था और उसके क्या प्रिंसिपल थे. तो यहाँ पे जो हमने देखा ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट, इसको हम कहते हैं ट्रांसफॉर्मिंग एक्सपेरिमेंट. क्वेश्चन पूछा जा सकता है विच एक्सपेरिमेंट इज नोन एज ट्रांसफॉर्मिंग एक्सपेरिमेंट. सो ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट इज नोन एज ट्रांसफॉर्मिंग एक्सपेरिमेंट, यू ऑल हैव टू रिमेंबर. सो हम अगले एक्सपेरिमेंट की तरफ अब बढ़ते हैं. ओके स्टूडेंट, सो लेट्स सी द नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट देन आफ्टर ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट. जैसा कि मैंने बताया कि ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट में ये नहीं पता चल पाया था कि दैट जेनेटिक मटेरियल दैट इज डीएनए और आरएनए और इट्स प्रोटीन. सो देयर वॉज थ्री साइंटिस्ट, द नेम इज रिटन हियर. देयर वॉज ओसवाल्ड अवेरी, कॉलिन मैकलियोड एंड मैकलिन मैककार्टी. बेटा आपको ज़्यादा नहीं याद हो रहा है तो अवेरी के बाद मैकलियोड एंड मैककार्टी. देयर वॉज थ्री साइंटिस्ट एंड दे स्टार्टेड हिज एक्सपेरिमेंट since 1933 and they conclude in 1944. यानी ग्रिफिथ के एक्सपेरिमेंट के 16 साल बाद ये पता चल पाया कि द जेनेटिक मटेरियल इज डीएनए. और बाद में आगे जाके चल के 1951-52 में ये कन्फर्म हो पाया जब हर्से चेज का एक्सपेरिमेंट आया कि नहीं, एकदम 100% ये सही है कि जेनेटिक मटेरियल जो है वो डीएनए है. सो हर्से चेज एक्सपेरिमेंट वी विल स्टडी इन द नेक्स्ट वीडियो. सो वी आर कवरिंग विथ हियर अवेरी as well as MacLeod and MacLean experiment. So here he just purified the biochemicals, those were DNA and RNA as well as protein. इन्होंने कुछ नहीं किया, केवल किया क्या कि isolate कर लिया वो जो S strain bacterium का था, उस S strain की bacterium की cell से इन्होंने DNA, RNA और protein को isolate किया. isolate करने के बाद purify किया, प्योरीफाई करने के बाद अलग अलग कल्चर मीडियम में उसको टेस्ट किया, और टेस्ट करने के बाद इनको ये पता चला कि हाँ जेनेटिक मटेरियल जो है वो डीएनए ही है. कैसे, पहले जो लिखा हुआ उसको आप देख लीजिए. ही डिटरमाइन द बायोकेमिकल नेचर ऑफ द ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल इन द ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट एंड दे प्योरीफाइड द बायोकेमिकल्स प्रोटीन डीएनए आरएनए फॉर्म हीट किल्ड एस स्ट्रेन सेल्स
टू सी विच वंस को ट्रांसफर लाइव आर स्ट्रेन इंटू एस स्ट्रेन, यानी जो चूहे की मौत हुई थी बेटा उसकी सेल से इन्होंने जो एस स्ट्रेन वाले बैक्टीरियम थी उसकी कुछ सेल्स को बाहर निकाला। बाहर निकालने के बाद इन्होंने ये चेक किया कि डीएनए प्रोटीन और आरएनए में से वो क्या है, फिर उसको अलग अलग स्टेप्स में अलग अलग तरीके से ऑब्जर्व किया। ऑब्जर्व करने के बाद इन्होंने कंक्लूजन दिया जो मैं अभी आपको बताता हूँ, ठीक है। क्या इन्होंने दिया, एंड डिस्कवर्ड दैट डीएनए अलोन फॉर्म्स एस बैक्टीरिया फ्रॉम आर बैक्टीरिया। सिंपल सा है, इन्होंने बता दिया कि ये जो आर एन बैक्टीरिया हैं ये आर बैक्टीरिया ही ट्रांसफॉर्म हो गए एस बैक्टीरियम में डीएनए की वजह से। बट इतना आसान एक्सपेरिमेंट नहीं था, ये तो आपकी एनसीईआरटी की लाइन है आज इट इज़ कैरी, लेकिन एनसीईआरटी इतनी जल्दी समझ में आती नहीं है बेटा। तो चलो हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं और देखते हैं कि आवेरी का एक्सपेरिमेंट क्या था। तो यहाँ से देखिए, आवेरी एक्सपेरिमेंट, ओके, सो लेट्स सी। हम यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। स्टेप नंबर वन, ही आइसोलेट बायोकेमिकल्स, आइसोलेट बायोकेमिकल्स फ्रॉम एस स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरियम दैट वॉज डी एन ए आर एन ए एंड प्रोटीन। यानी इनको तीन चीज़ें मिली बेटा एस स्ट्रेन से, कि सेल से इन्होंने जो निकाला कौन बायोकेमिकल्स, उन बायोकेमिकल्स में इनको डी एन ए आरएनए और प्रोटीन मिला। लेकिन ये नहीं पता था कि ये वाला डीएनए आरएनए और प्रोटीन इसमें से कौन सा जेनेटिक मटेरियल है। तो इन्होंने दूसरे स्टेप में क्या किया, डीएनए प्लस आर स्ट्रेन, डीएनए प्लस आर स्ट्रेन, यानी डीएनए को और आर स्ट्रेन बैक्टीरिया को इन्होंने एक साथ क्या किया, इंजेक्टेड इन द माइस। हुआ क्या, माइस डाइड, चूहे की मौत हो गई। इसका मतलब ये कंफर्म हो गया कि डीएनए ही जो कुछ था वो कहाँ, आर स्ट्रेन से होता हुआ माइस में पहुंचा। फिर इन्होंने दूसरे स्टेप में क्या किया, आरएनए प्लस आर स्ट्रेन अगेन इंजेक्टेड इन द माइस एंड नो इफेक्ट, और वी कैन राइट इट सर्वाइव, माइस क्या कर गया, सर्वाइव कर गया। तीसरे स्टेप में इन्होंने क्या किया, प्रोटीन प्लस आर स्ट्रेन अगेन कुछ नहीं किया इन्होंने, इंजेक्टेड इन द माइस, हुआ क्या, नो इफेक्ट। तीन चीजें इन्होंने किया बेटा, फर्स्ट ऑफ ऑल आवेरी ने डीएनए को आर स्ट्रेन के साथ मिला के इंजेक्ट कर दिया माइस में और माइस की डेथ हो गई। दूसरा, आरएनए के साथ आर स्ट्रेन माइस में कोई इफेक्ट नहीं। तीसरा, प्रोटीन एस स्ट्रेन माइस में कोई इफेक्ट नहीं। इट मींस दैट ओनली ट्रांसफॉर्म फैक्टर इज हियर व्हाट, डीएनए, ठीक है बेटा। यानी केवल और केवल जिसका ट्रांसफॉर्मेशन हुआ वो किसका था, डीएनए, यानी डीएनए आर स्ट्रेन के साथ मिलके माइस में चला गया और वो ट्रांसफॉर्म हो गया। तो एक स्टेप इनका ये था, दिस वाज द प्राइमरी स्टेप। स्टेप नंबर वन, आइसोलेट द बायोकेमिकल। स्टेप नंबर टू, ही वन बाय वन इंट्रोड्यूस प्रोटीन आरएनए एंड डीएनए इनटू द माइस एंड सी दैट ओनली कंक्लूजन वाज गिवन बाय द डीएनए, हेंस डीएनए इज ट्रांसफॉर्म देयर। तो इन्होंने प्रूव किया कि हाँ, यहाँ पे डीएनए जो है वो जेनेटिक मटेरियल है। बट बेटा साइंटिस्ट इतनी जल्दी मानते नहीं है, किसी एक एक्सपेरिमेंट के आधार पे वो अपना कंक्लूजन नहीं दे सकते। तो इन्होंने एक स्टेप और लिया। तो स्टेप नंबर तीसरा क्या था इनका, दिस वाज द स्टेप नंबर वन, स्टेप नंबर टू। अब इसको मैं इरेज करके आपको स्टेप नंबर तीन बताता हूँ, ओके बेटा। तो यहाँ से आइए देखते हैं आवेरी एक्सपेरिमेंट के दूसरे स्टेप में क्या था, यूज ऑफ डाइजेस्टिव एंजाइम्स। तो तीन तरह के डाइजेस्टिव एंजाइम्स का यूज किया गया फॉर डीएनए। ही यूज द डीएनए डाइजेस्टिव एंजाइम दैट वॉज डीएनएस
फॉर नेक्स्ट आरएनए ही यूज द डाइजेस्टिव एंजाइम दैट वॉज आरएनएस थर्ड दैट वॉज प्रोटीन ही यूज द प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम दैट वॉज प्रोटीएजेस क्या था प्रोटीएजेस था फिर इन्होंने किया क्या बेटा देखो हीट किल्ड एस स्ट्रेन इन्होंने क्या देखा पहले स्टेप में इन्होंने क्या किया कि स्टेप बाय स्टेप सारा काम किया हीट किल्ड एस स्ट्रेन हियर ही यूज द एंजाइम दैट वॉज डी एन एज हीट किल्ड एस स्ट्रेन ही यूज द एंजाइम डी एन एज टू डाइजेस्ट द डीएनए ठीक है बेटा इन्होंने क्या किया अब इसको एंजाइम को यूज करने के बाद हीट किल्ड स्ट्रेन को आर स्ट्रेन के साथ इंजेक्ट कर दिया आर स्ट्रेन प्लस इंजेक्टेड टू माइस ओके बेटा हीट किल्ड एस स्ट्रेन बाय यू आफ्टर यूजिंग डीएनएज एंजाइम अलोंग विद आर स्ट्रेन नाउ इट इज इंजेक्टेड इनटू द माइस एंड माइस वाज लाइव माइस की डेथ नहीं हुई क्यों नहीं हुई अरे भाई हम केवल डीएनएज एंजाइम यूज कर रहे थे तो डीएनए एंजाइम केवल किसको डाइजेस्ट कर रहा था डीएनए को लेकिन प्रोटीन और आरएनए तो वहां पे प्रेजेंट होना चाहिए था ना तो अगर प्रोटीन आरएनए जेनेटिक मटेरियल होता तो ये जो लाइव दिख रहा है ना ये मर गया होता क्यों नहीं मरा क्योंकि ना तो प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल था और ना आरएनए जेनेटिक मटेरियल था क्यों क्योंकि हम एंजाइम यूज कर रहे हैं डीएनए जो कि केवल डाइजेस्ट करेगा डीएनए को तो अगर ये डीएनए को डाइजेस्ट कर ले रहा है तो प्रोटीन और दूसरे जो इसके साथ थे आरएनए वो तो प्रेजेंट थे ना तो उनकी वजह से चूहे को मरना चाहिए था लेकिन वो नहीं मरे क्योंकि वो जेनेटिक मटेरियल नहीं है उसका ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता है दूसरे स्टेप में इन्होंने क्या किया सेम प्रोसेस किया हीट किल्ड एस स्ट्रेन हीट किल्ड एस स्ट्रेन एंड हियर ही यूज द एंजाइम दैट वॉज आरएनएस That was RNA. He used the enzyme RNAs to digest the RNA. इसका इफेक्ट क्या हुआ अगेन R strain and injected to mice. Result क्या हुआ Mice died. किसकी डेथ हो गई माइस की हो गई तीसरे स्टेप में क्या किया इन्होंने अगेन हीट किल्ड एस स्ट्रेन प्लस प्रोटीएज वही पुरानी वाली कहानी आर स्ट्रेन प्लस इंजेक्टेड टू माइस माइस की क्या हो गई माइस अगेन डाइज इसका मतलब क्या हुआ बेटा When he used the RNAs for digesting the RNA, here S strain again injected in the mice become dies. Mice की death हो गई क्यों क्योंकि mice की death हुई क्योंकि जो genetic material था वो तो DNA था DNA जा रहा था ना Next heat kill S strain वही protease enzyme protein को digest करने के लिए यहाँ पे भी mice की death हो गई इसका मतलब क्या हुआ Transformation किसका हो रहा है DNA का हो रहा है ठीक है जब डीएनएज का यूज किया गया तो यहाँ पे प्रोटीन और आरएनए था बचा हुआ था उसको डाइजेस्ट नहीं कराया गया था तो उसको एक्सप्रेस करना चाहिए था ना नहीं किया चूहे की डेथ करानी चाहिए थी नहीं कराया यहाँ पे जब हमने सेपरेटली यूज किया इन दोनों का तो दोनों की डेथ हो गई सो दिस वॉज ऑल अबाउट द आवेरी एक्सपेरिमेंट आई होप दैट आफ्टर वॉचिंग द वीडियो देर विल नॉट बी एनी डाउट एंड इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द हर्षेज एक्सपेरिमेंट सो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो डोंट फॉरगेट टू लाइक द वीडियो सब्सक्राइब द चैनल एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स सो दैट इज ऑल अबाउट फॉर टुडे लाइक ऑलवेज हैव अ नाइस डे कीप स्माइलिंग एंड जय हिंद